अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये आज तोतों के साथ लड़ाई करते हैं। मौसम बहुत प्यारा है। क्या बात है तोते, हेलो मियाँ मिठू, क्या बात है? गर्मी लग रही है आपको? इतने प्यारे गार्डन में बिठाया हुआ है। ये देखो इतना खूबसूरत मौसम है यहाँ पे, ठीक है। ये देखो कितना खूबसूरत है मैं वेदर, अल्हम्दुलिल्लाह। बादल छाए हुए हैं, किसी वक्त भी बारिश आ सकती है। इतनी प्यारी ठंडी हवा चल रही है और फिर भी आपको परेशानी है यार। क्या परेशानी है आपको? हेलो, हाँ जी, क्या है? क्या ये काटते हो? गुस्सा चढ़ा हुआ है, गुस्सा चढ़ा हुआ है, क्या कर रहे हो? ये देखो, ये तो आराम से बैठी हुई है, ये कुछ और इस चीज़ को भी गुस्सा चढ़ गया है। ओ भाई, इतना प्यारा मौसम है, फिर आपको बिठाया हुआ है, फिर आप क्यों काट रहे हो? फिर वही बात, फिर काट रहे हो। ये देखो, ये देखो, ये दोनों जाना। ओ ये मशीन किधर आ गई यार, सफाई वाली? इतना शोर इसने डाला हुआ इस मशीन ने यार। सफाई देखो, इस टाइम याद आ गई इनको करने की। नो टेंशन नहीं लें आप, टेंशन ना लें आप, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। ये सफाई वाली मशीन है, उठाने वाली मशीन नहीं, आपको कहीं नहीं लेके जाती। हाँ मियाँ मिठू, क्या बात है? ठीक हो? गुस्सा चढ़ा हुआ है इसको, ये गुस्सा चढ़ा हुआ है, इसको भी गुस्सा चढ़ा हुआ है। ये देखो, ये देखो, ये दोनों को गुस्सा चढ़ा हुआ है। दोनों एंजॉय कर रहे हैं। और ये मशीन क्या आ गई यार, इतना ज़ोर का सफाई करके जा रही है। ये देखो तोता देख रहा है उसको क्या जा रहा है। ये इसको देख रहा था कि भाईजान कौन सा ऐसा जनरेटर आ गया जो मुझे इसकी आवाज़ सुन के वो पागल हो गया था। कहता है यार ये क्या अजाब आ गया इधर भाई। कुछ नहीं है, टेंशन ना लो, ये एंजॉय करो, चिल करो, कुछ नहीं है। ये आपकी मिसेस जो है ना, ये सो रही है। ये लो, मिसेस को लगता है जगाया बहुत है, सारी रात लत्तां घुटती रही है, हुण नींद आंदी। ये जो ना, ये डिफ़ॉल्टर है, डिफ़ॉल्टर। इसने कम से कम 2 कत्ल कर दिए हुए हैं, 2 बीवियाँ इसने मार दी हैं, ये तीसरी है। ये बहुत डिफ़ॉल्टर है, ये देखो ना, ये बहुत डिफ़ॉल्टर है। इसने दो खतूने जन्नत को ना मार दिया हुआ है। ये बहुत डिफ़ॉल्टर है। तो ये एंजॉय कर रहे हैं, मौसम बहुत प्यारा है DHA वैली का, अल्हम्दुलिल्लाह। अबू बकर भी एंजॉय कर रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, प्यारा मौसम है, अल्हम्दुलिल्लाह।